वो देखो डॉक्टर साहिबा, अभी तक उसकी खांसी ठीक नहीं हुई है। जैसा कि आपने बोला था उसको बांध के रखना, मैंने वैसे ही किया है। अब आप किसी भी तरीके से उसको इंजेक्शन लगा दो। अरे बहन तू टेंशन मत ले, इस बार मैं इसको ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगी ना जिंदगी भर याद रखेगा। ये देख, इस बार तो मैं अपने साथ कंपाउंडर भी लेके आई हूँ। ऐसे मरीजों को तो ये रोज चुटकियों में पकड़ता है। अबे ओए कंपाउंडर, पकड़ इसको। अबे ओए कंपाउंडर, पकड़ इसको। किस बात का कंपाउंडर है तू? तुझसे एक मरीज नहीं संभाला जा रहा, पकड़ उसको। और अभी तो रुको। डॉक्टर साहब रुको जरा।